ये इंस्पायरेटरी फेज में भी फिक्स है और एक्सपायरेटरी फेज में भी फिक्स है। ये स्प्लिट चेंज नहीं हो रहा है, तो इसके कारण अलग हैं। अब इसका साउंड क्या है? लब ड्रप, इंस्पायरेटरी फेज के साउंड है। लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप। और जब एक्सपायरेटरी साउंड है, एक्सपायरेटरी फेज है, तब भी लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप। तो ये क्या है? इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी दोनों में साउंड में चेंज है ही नहीं, स्प्लिट का ड्यूरेशन में कोई चेंज नहीं है, सेम है। और अगर यही साउंड होता लब ड्रप इन एक्सपायरेटरी फेज और लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, लब ड्रप, तो ये क्या था? ये चेंज हो रहे थे। ये कौन से थे? मोबाइल स्प्लिट। लेकिन क्या थे? वाइड स्प्लिटेड थे। और यही क्या होता? लब ट्रप, लब ट्रप, लब ट्रप। तो ये वाइड स्प्लिट नहीं है, ये नैरो स्प्लिट है। और इंस्पायरेटरी फेज में बढ़ भी जाने पर इसको हम लोग क्या कहेंगे? फंक्शनल फिजियोलॉजिकल स्प्लिट, जिसके कारण हम लोग पढ़ चुके हैं क्या क्या हो सकते हैं। क्लियर? अब बात करते हैं कि वाइड एंड फिक्स्ड S2 स्प्लिटिंग किस कारण से हो। तो वाइड और फिक्स्ड S2 स्प्लिटिंग अगर किसी में ये दोनों एट्रियम के बीच में डिफेक्ट हो, ये सेप्टम है, ये दोनों कार्डिया, लेफ्ट कार्डिया और राइट कार्डिया को बांटने का सेप्टम है। ये एट्रियल सेप्टम है और ये वेंट्रिकुलर सेप्टम है। सेप्टम मतलब एक बीच की दीवार। लेकिन अगर इन दोनों के दीवार में एक शंट डाल दिया जाए, एक होल कर दिया जाए, तो अब खराबी क्या होगी? क्या होगी खराबी? यहां का ब्लड यहां जाना शुरू हो जाएगा और यहां का ब्लड यहां आना शुरू हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ऐसे कंडीशंस ये खासकर बच्चों में होते हैं। एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट कहा जाता है, ASD, एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट। ये ज्यादातर बच्चों में बचपन से होते हैं, न्यू बॉर्न बेबीज में मिल जाते हैं। ये एट्रेसिया है, प्राकृतिक एनाटॉमिकल डिफॉर्मिटी। ज़्यादातर एनाटॉमिकल डिफॉर्मिटीज में आते हैं ASD, एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट कहा जाता है। ऐसे केस में होता क्या है कि जब वेनस रिटर्न यहां से आ रहा होता है, जिस कारण से दोनों में एक्सपायरेटरी फेज में जो स्प्लिट फेज था वो कम क्यों हो जाता है? एक्सपायरेटरी फेज में स्प्लिट फेज कम क्यों हो जाता है? क्यों? क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल पर लोड ज्यादा नहीं पड़ता है। लोड कहां पड़ता है? राइट वेंट्रिकल पर। और यहां क्या है? यहां अगर ब्लड वापस आता भी है, यहां ब्लड वापस आता है तो राइट वेंट्रिकल पर तो लोड पड़ता है। तो इसके कारण से पल्मोनरी जल्दी बंद नहीं होता है, तो उसके कारण से पल्मोनरी वाला स्प्लिट देर तक होता रहता है। इंस्पायरेटरी फेज में भी। और जब वेनस रिटर्न होता है और यहाँ डिफेक्ट है तो आधा ब्लड यहां से इस पार भी चला जाता है, तो यहां से कोई फर्क नहीं पड़ता है फिर कि ऑर्टिक वाला पहले बंद हो जाए, ऑर्टिक वाले को भी फिर समय लगने लग जाता है, क्योंकि जो ब्लड का आना जाना है ये डिस्टर्ब हो जाता है। कहां से कहां जाना है ये सब पूरा डिस्टर्ब है।
अब वॉल्वुलर ओपनिंग और क्लोजिंग की टाइमिंग में भी डिस्टरबेंस आती है, और फिर दोनों वॉल्व ऑर्टिक और ये तुम्हारे पल्मोनरी, इनमें डिस्टरबेंस आती है। दूसरा क्या है, समय निश्चित नहीं हो पाता है। लंग्स से रिलेशन जो रहता है उस पर डिपेंडेंसी नहीं हो पाती है। और क्लियर करता हूं मैं। इंस्पायरेटरी फेज में ये वाइड ज्यादा क्यों हो जाते हैं? क्योंकि राइट वेंट्रिकल पर प्रेशर ज्यादा आता है वेनस रिटर्न से। अब उस वेनस रिटर्न के कॉजेज अलग अलग हैं, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। फिर एक्सपायरेटरी फेज में भी वाइड होना शुरू हो जाए स्प्लिट, उतना ही दोनों फेज में वाइड होना शुरू हो जाए स्प्लिट, कि पेशेंट सांस ले या छोड़े दोनों कंडीशन में स्प्लिट उतना ही है, कम नहीं हुआ है, फिक्स है। तो इसका मतलब क्या हुआ? नॉर्मली ये लंग्स है और इसको हम लोग मान लेते हैं वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, और यहाँ लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ से ब्लड पंप होकर यहाँ जाता है, यहाँ जाता है। अब अगर लंग्स, यहाँ लंग्स में ब्लड ज़्यादा एक्सेप्ट होने लगे, इनका सर्कुलेशन बहुत इजी हो जाए और ब्लड यहाँ ज़्यादा एक्सेप्ट होने लगे, तो यहाँ से वेनस रिटर्न ज़्यादा हो जाएगा, और वेनस रिटर्न अगर ज़्यादा होगा तो यहाँ से ब्लड उतना ही ज़्यादा जाएगा, और फिर ओवरलोड के कारण यहाँ से ब्लड ज़्यादा जाएगा, और जब तक ब्लड चला नहीं जाएगा तब तक ये वॉल्व क्लोज नहीं होगा, तो पल्मोनरी वॉल्व में स्प्लिट होगा। अब ये ब्लड सकिंग पावर है। ब्लड सकिंग क्या है कि जब आप सांस लेते हैं तो लंग्स क्या है, इन्फ्लेट होता है, और जब लंग्स इन्फ्लेट होता है तो यहाँ की जो कैपिलरीज हैं, पल्मोनरी कैपिलरीज भी ओपन होती हैं, और पल्मोनरी कैपिलरीज की ओपनिंग के कारण यहाँ से ब्लड ज़्यादा जाता रहता है, ज़्यादा देर तक जा सकता है, क्योंकि ब्लड कैपिलरीज ओपन है, सारा ब्लड इजीली चला जा सकता है। तो ये इंस्पायरेटरी फेज में ब्लड ज़्यादा देर तक जाता रहता है, तो इसको ज़्यादा देर तक ओपन रहना पड़ता है, और इंस्पायरेटरी फेज में फिर स्प्लिट होता है। लेकिन यही जब आप सांस छोड़ देते हैं तो लंग्स कॉन्स्ट्रिक्शन में जाता है और कैपिलरीज कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती हैं, और फिर उतना सारा ब्लड एक्सेप्ट नहीं करती हैं जो ये पूरा भेज रहा होता है, तो ब्लड का स्पीड, ब्लड पूरा का पूरा जा नहीं पाता है, और फिर वेनस, और जितना ब्लड यहाँ जाता रहेगा वेनस रिटर्न उतना होगा, तो फिर वेनस रिटर्न रुक जाता है और ब्लड जाना रुक जाता है, और यहाँ सब वो जो एक्सपायरेटरी फेज में है उसकी स्प्लिटिंग कम हो जाती है। लेकिन अगर यही एक्सपायरेटरी फेज में भी स्प्लिट होने लगे तो इसका क्या मतलब हुआ होगा? कुछ सोचो क्या हो सकता है। अगर एक्सपायरेटरी फेज में भी स्प्लिट हो रहा है तो इसका क्या कारण रहा होगा? एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट, अगर ये डिफेक्ट हो तो यहां से वेनस रिटर्न जाता है, और ये लंग्स के प्रभाव से ब्लड की सकिंग ज़्यादा होती है, और यहाँ से लंग्स को जाता सब कुछ, यहाँ से लंग्स को जाता, और फिर ये देर तक खुला रहता। अब हो क्या रहा है
कि इधर से ब्लड आता है तो यहाँ चला आता है, क्योंकि जब लंग्स छान कर भी यहाँ से ब्लड कहाँ कहाँ डाला जाता है, यहाँ डाला जाता है। यहाँ से ब्लड आता है तो यहाँ भी आ जाता है, यहाँ ब्लड आता है तो यहाँ और यहाँ आ जाता है। अब है क्या कि इधर से भी ज़्यादा पंपिंग हो रही है और इधर से भी ज़्यादा पंपिंग हो रही है। अब इसमें क्या है कि इसमें रिस्पायरेशन से रिलेशन फिर नहीं रह जाता है। इंस्पायरेटरी एक्सपायरेटरी कुछ भी चले, ज़्यादा सकिंग हो रही होती है, क्योंकि सिस्टम से कुछ नहीं है। यहाँ बीच में एक होल है और इस पार से उस पार ब्लड, उस पार से इस पार ब्लड, आदान प्रदान ऐसे ही चलता रहता है। तो जो स्प्लिटिंग है वो इंस्पायरेटरी फेज में भी होता है और एक्सपायरेटरी फेज में भी। फाइनली अगर आप सिंगल सी बात याद रखें कि अगर इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी दोनों में चेंज नहीं मिल रहा है और स्प्लिट वाइड है, जैसे ड्रप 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 सब में, तो वहां पर आप यहाँ एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट की तरफ जा सकते हैं और एक इकोकार्डियोग्राफी करा सकते हैं और यहाँ एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट निकल सकता है। तो ये इसके लिए फिर सर्जरी कराना पड़ता है। 1 साल बाद वैसे ये जो फिजियोलॉजिकल है वो 1 साल बाद क्लोज हो जाना चाहिए, लेकिन 1 साल बाद भी जब क्लोज नहीं होता है तो सिम्टम आने शुरू होते हैं। तो यहाँ पर फिर सर्जरी होती है और इसको फिर क्लोज कर दिया जाता है। तो ये है वाइड एंड फिक्स्ड। वाइड होगा और फिक्स होगा, ये इन एक्सपायरेटरी फेज में कम नहीं होगा और ये बढ़ता चला जाएगा। सेम ही होगा जैसे इंस्पायरेटरी फेज में है। तो कुछ स्प्लिटिंग्स थे, जैसे फिजियोलॉजिकल स्प्लिट, वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिट, वाइड एंड फिक्स्ड S2 स्प्लिट, ये कुछ स्प्लिट थे जो आपको बताने थे। अब आप बताइए कौन सा स्प्लिट होगा। जैसे अगर आपको सुनने में आता है लब ट्रप लब ट्रप लब ट्रप, इनमें से कौन सा स्प्लिट होगा? लब ट्रप लब ट्रप लब ट्रप, कौन सा स्प्लिट है? फिजियोलॉजिकल स्प्लिट। और अगर है लब ड्रप लब ड्रप लब ड्रप लब ड्रप, तो और ये इंस्पायरेटरी फेज में ड्रप है, एक्सपायरेटरी फेज में ड्रप है। ड्रप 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 ड्रप, ये वाइड और मोबाइल है। और अगर एक्सपायरेटरी और इंस्पायरेटरी दोनों में लब ड्रप लब ड्रप लब ड्रप यही हो तो फिर ये फिक्स है और सबके कारण अलग अलग है। अगर बहुत ही शॉर्ट स्प्लिट है और सिम्टम कोई नहीं है तो फिजियोलॉजिकल होगा। अगर एक्सपायरेटरी और इंस्पायरेटरी फेज में स्प्लिट चेंज हो रहे हैं और स्प्लिट वाइड है तो फिर कारण होगा राइट वेंट्रिकल के लोड, ओवरलोड ज़्यादा हो रहा है किसी न किसी कारण से और प्रेशर ज़्यादा लगाना पड़ रहा है, ब्लड पंपिंग सिस्टम में कोई दिक्कत है राइट वेंट्रिकल में। और अगर दोनों में चेंज नहीं है इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी फेज में तो क्या हो सकता है? एट्रियम में शंट है, होल है, ASD एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट है। क्लियर? तो ये है स्प्लिट। अब तक हम लोगों ने, मैं एक चार्ट बनाऊंगा जितने भी साउंड्स हम लोगों ने अब तक डिस्कस किए हैं उसके बारे में, पूरा ऑल ओवर साउंड ऑफ कार्डियो, साउंड ऑफ कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम साउंड्स। सबसे पहले कार्डियक साउंड और एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड। सबसे पहले कार्डियक ये चार्ट आप भी बनाएं
कार्डियक साउंड और एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड। कार्डियक साउंड और एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड। फिर कार्डियक साउंड में दो टाइप के साउंड, नॉर्मल साउंड और एबनॉर्मल साउंड। एबनॉर्मल साउंड, नॉर्मल साउंड्स में कौन कौन से हैं? S1, S2, S3 और S4। S3 नॉर्मल कब है? जब एज लेजर देन 35 ईयर पर हो, और S4 नॉर्मल कब है? जब एज लेजर देन ग्रेटर देन 35 ईयर पर हो। ये याद रखना है। S1, S2, S3, S4, ये चार साउंड। ये S3 और S4 इन सम केसेस हैं, ना कि सब में, इन सम केसेस। फिर बात करते हैं एबनॉर्मल साउंड। एबनॉर्मल साउंड भी दो टाइप के, एक तो एबनॉर्मल ओपनिंग ऑफ द abnormal opening of the valves। नॉर्मली ओपनिंग ऑफ द वॉल्व पे साउंड नहीं आने चाहिए, एबनॉर्मल ओपनिंग ऑफ द वॉल्व। और एक एबनॉर्मल ब्लड फ्लो से साउंड, एबनॉर्मल हाइपरडायनेमिक ब्लड फ्लो से, एबनॉर्मल ब्लड फ्लो। फिर बात करते हैं एबनॉर्मल ओपनिंग ऑफ द वॉल्व ड्यूरिंग सिस्टोलिक पीरियड और ड्यूरिंग डायस्टोलिक पीरियड। दो टाइप के साउंड आते हैं, तो एक ड्यूरिंग सिस्टोलिक और एक ड्यूरिंग डायस्टोलिक। ड्यूरिंग सिस्टोलिक पीरियड, ड्यूरिंग डायस्टोलिक पीरियड। ड्यूरिंग सिस्टोलिक पीरियड कौन सा साउंड आता है? क्लिक, क्लिक्स। और ड्यूरिंग डायस्टोलिक पीरियड, ड्यूरिंग सिस्टोलिक पीरियड क्लिक्स और ड्यूरिंग डायस्टोलिक पीरियड्स स्नैप्स। स्नैप साउंड, ये सब क्या है? ये पीछे डिस्कस हो चुका है, आप उसको पढ़ें। क्लिक्स और स्नैप्स। स्नैप्स कैसे आते हैं? ड्यू टू मूवमेंट ऑफ कौन सा वॉल्व? AB वॉल्व। ड्यूरिंग मूवमेंट्स ऑफ ड्यू टू मूवमेंट ऑफ AB वॉल्व। फिर बात करते हैं एबनॉर्मल ब्लड फ्लो। एबनॉर्मल ब्लड फ्लो, एबनॉर्मल ब्लड फ्लो में एबनॉर्मल सिस्टोल और मरमर दो टाइप के साउंड आ सकते हैं। एबनॉर्मल ब्लड फ्लो में मरमर, सिर्फ मरमर रखते हैं। मरमर साउंड्स, मरमर साउंड्स, एबनॉर्मल कार्डियक साउंड्स, मरमर साउंड्स। मरमर साउंड दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो ऑर्गेनिक और एक हो जाता है फंक्शनल। एक है ऑर्गेनिक और एक है फंक्शनल। एक ऑर्गेनिक और एक फंक्शनल। फंक्शनल फिजियोलॉजिकल है, ऑर्गेनिक अगर हम लोग ध्यान दें तो ऑर्गेनिक में हम लोग सिस्टोलिक, डायस्टोलिक और तीन टाइप के साउंड हो सकते हैं ऑर्गेनिक में। एक तो वो साउंड जो सिस्टोलिक ड्यूरेशन में आते हो, सिस्टोलिक, डायस्टोलिक, और यह है कॉन्टिन्यूअस, मतलब दोनों में कॉन्टिन्यू रहते हो।
ऑर्गेनिक मर्मर कौन कौन से हैं? सिस्टोलिक मर्मर, डायस्टोलिक मर्मर और कॉन्टिन्यूअस मर्मर। सिस्टोलिक मर्मर भी 3 टाइप के हैं। सिस्टोलिक मर्मर भी 3 टाइप के। एक, अब सिस्टोलिक फेज एक्चुअली 0.3 सेकंड का है। इसमें भी मर्मर, आप बिल्कुल ये मत सोचे कि हम लोग इतना कैसे पहचान सकते हैं, धीरे धीरे पहचान जाओगे। सिस्टोलिक मर्मर भी 3 टाइप। एक वो मर्मर जो सिस्टोल शुरू होते ही आता है, एक वो मर्मर जो सिस्टोल के एंड पॉइंट पर आता है, और एक वो मर्मर जो पूरे सिस्टोल के ड्यूरेशन में बना रहता है। तो 3 टाइप के मर्मर। एक पहला जो सिस्टोल के मिड में बिल्कुल आता है, मिड सिस्टोलिक मर्मर कहते हैं, मिड सिस्टोलिक मर्मर। फिर बीच वाला जो कॉन्टिन्यूअस पूरी सिस्टोल में बना, पहला मिड सिस्टोलिक मर्मर। दूसरा पूरे सिस्टोल में जो बना रहे, जो गायब ना हो, उसको कहा जाता है पैन सिस्टोलिक मर्मर। पैन सिस्टोलिक मर्मर, पूरे सिस्टोल पीरियड में मर्मर आता रहे। और जो लास्ट में आता है, सिस्टोल के शुरुआत में या बीच में नहीं आया, सिस्टोल खत्म होने पर ही आने वाला है, उसको हम लोग कहते हैं लेट सिस्टोलिक मर्मर या लास्ट लेट सिस्टोलिक मर्मर। तो सिस्टोल भी 3 टाइप का हो जाता है। फिर बात करते हैं डायस्टोलिक पीरियड में। तो डायस्टोलिक पीरियड में भी 2 हैं।